देश में कोरोना की महामारी तो गई, लेकिन एक नई समस्या देखने को मिल रही है। और देखिए, उसी पर यह रिपोर्ट हम आपको दिखा रहे हैं। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने नई एडवाइजरी जारी की है। आईएमए ने लोगों को एंटीबायोटिक्स से बचने की सलाह दी है। डॉक्टर भी एंटीबायोटिक्स देने से परहेज करें, यह आईएमए की तरफ से कहा गया है। मौसमी बुखार, सर्दी, खांसी के लिए एंटीबायोटिक्स लिखने से बचें, यह आईएमए की तरफ से कहा गया है। तो बुखार होना, खांसी होना और ये मामले बढ़ना अपने आप में डॉक्टरों के लिए चिंता का कारण बन गए हैं। देखिए किस तरह से खांसी की समस्या घर घर में बनी हुई है, और क्या इसका कोई कनेक्शन कोरोना से है, इस पर भी डॉक्टर इस वक्त जांच पड़ताल कर रहे हैं। लेकिन इस बीच आईएमए की तरफ से डॉक्टरों को यह सलाह दी गई है कि एंटीबायोटिक्स न लें, और फेक कफ सिरप के बाजार पर भी इधर प्रहार हुआ है और कुछ ऐसे लोग भी गिरफ्तार हुए हैं जो फेक कफ सिरप बनाकर बाजार में बेच रहे हैं।